हेलो एवरीवन, वेलकम टू एपिक बॉन्ग किचन। आज मैं कोई रेसिपी लेके नहीं आई हूँ। आज आप लोगों का साथ शेयर करना चाहती हूँ कुछ वेजिटेबल्स मैं कैसे लॉन्ग टाइम का लिए फ्रीजर में स्टोर करके रख देती हूँ। आई होप कि मेरा ये वीडियो देख के आप लोगों को थोड़ा बहुत हेल्प हो जाए। तो चलिए देखते हैं कैसे वेजिटेबल स्टोर किया जा सकता है। सबसे पहले जो सिलरी है इसे मैं काट कर लेती हूँ। 1 by 1 ऑल द वेजिटेबल्स कट करना है। इधर से हमें नहीं लेना है, इसे फेंकना है। इस साइड से भी फेंकना है। अभी स्कूल कॉलेज ऑफिस अभी बंद है, वर्क फ्रॉम होम स्टडी फ्रॉम होम हो रहा है अभी, तो इसलिए आप फैमिली मेम्बर को अगर बोलेंगे थोड़ा बहुत हेल्प करने के लिए काम का लिए तो आपका ऊपर प्रेशर नहीं आएगा। सब मिलकर काम करेंगे, एंजॉय करेंगे, काम भी जल्दी हो जाता है, सबका टाइम पास भी हो जाता है, कोई भी घर पे बोर नहीं होंगे। सिलाई मेरा काट हो गया है। अभी ये जो स्ट्रेनर है डिवाइड है बीच में, तो एक साइड में सिलरी रख देती हूँ धोने का लिए। अभी हम भिंडी यानी कि ओकरा काट करेंगे। सब वेजिटेबल्स पहला से मैंने धो के रखा है। भिंडी ये जो है ना दोनों साइड पहला काट करके, कभी भी हम भिंडी का सब्जी बनाएं तो बीच में से स्लिट कर लीजिए ताकि हमें पता चले इसका एक ही फ़ायदा है। अगर भिंडी क्वालिटी वाइज अच्छा नहीं होगा तो हमें पता चलता है, ख़राब होगा तो हम यूज़ नहीं करेंगे। इसी तरह बीच में से स्लिट कर लीजिए। और ये जो दूसरा साइड में मैं भिंडी रख देती हूँ धोने का लिए, तो 2 वेजिटेबल्स हमारा हो जाएगा। इसी तरह देखिए बीच में से इसी तरह स्लिट कर लीजिए। उसका बाद चेक कीजिए भिंडी अच्छा है क्या नहीं, इसमें कीड़ा वीरा है क्या नहीं, क्वालिटी अच्छा है। अगर अच्छा नहीं होगा तो फेंक दीजिए, जो भिंडी अच्छा है वो रख दीजिए। इसी तरह बाकी भिंडी भी मैं काट लेती हूँ। ये देखिए इधर मैंने कुछ बोल्स ले लिया है और इसमें एक एक करके वेजिटेबल्स काट करके इसमें हमें सोक करके रखना है। ये जो सिलरी है इसे मैं 3 पीस में काट कर लेती हूँ ताकि इजी हो जाए सोक करने में भी, जिप लॉक में भर के रखने में भी। मेरा टैप में हॉट वाटर लुक आता है तो इसमें मैं सोक करके रख देती हूँ। आप अगर टैप में नहीं आएगा तो आप गैस में थोड़ा सा पानी, गुनगुना पानी गर्म कर लीजिए और ये देखिए इसी तरह सोक करके जस्ट 5 मिनट का लिए आप रख दीजिए। उसका बाद अच्छा से फिर से हम अच्छा से धोएंगे और ड्राई करके फ्रिज में रख देंगे। इसी तरह मैं दूसरा बॉल में भिंडी भी ले लिया है। पूरा बॉल भर के हमें पानी लेना है। ये देखिए इसी तरह हम भर के बाकी सब्जियां भी काट के रख देंगे। अभी मैं काट रही हूँ ग्रीन पपाया। सबसे पहले हम ये जो ग्रीन पपाया है इसका सीड्स हमें निकालना है। इसी तरह एक स्पून ले लीजिए और इसका सीड निकाल दीजिए। ये वीडियो का लेंथ थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप कैसा कर रही हूँ मैं, प्लीज़ आप एंड तक देखिए। अच्छा से निकालना है हमें। ये देखिए इसी तरह सीड्स निकालना है। एक एक करके बाकी जो पपाया मैंने काट कर लिया उसका भी सीड्स निकाल लेती हूँ। ये जो पपीता है, पपीता और पपाया जो भी आप बोलते हो, सीड्स मैंने निकाल दिया है और इसका स्किन निकालना बाकी है, ये हम बाद में निकालेंगे। ये अपसाइड डाउन करके लूकवार्म वाटर में सोक करना है। इधर मैंने पानी ले लिया है, गुनगुना पानी। अपसाइड डाउन करके मैं क्यों रख रही हूँ, इधर जो पपाया मिलता है ग्रीन पपाया, इसमें जूस नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है, एकदम ड्राई रहता है। लेकिन इंडिया में जो पपाया मिलता है उसमें थोड़ा बहुत जूस रहता है, और वो जूस है ना हाई ब्लड प्रेशर एंड डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप एम्प्टी स्टमक में एक बतासा का साथ ले सकते हो तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन जूस का साथ कुक करने का अच्छा नहीं है, वो हेल्थ का लिए ठीक नहीं है। तो इसमें जूस नहीं है, फिर भी थोड़ा टाइम का लिए 5 मिनट का लिए रखना है हमें। ऑल द वेजिटेबल्स 5 मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है हमें। इसी तरह हम रख देंगे। अभी दूसरा वेजिटेबल कट कर लेते हैं। ये जो ग्रीन मैंगो है ये भी हमें कट करना है। ये
देखिए मैंने पील्स कर लिया है, अभी हमें काट करना है। आपको जैसा साइज चाहिए, लॉन्ग स्लाइस, स्मॉल या मीडियम डाइस, जैसा आपको चाहिए वैसा काट कर सकते हैं। जो सीड्स है इसे हमें फेंकना है, रखना नहीं है। इसी तरह ये आम भी मैं काट लेती हूँ। अभी मैं लॉन्ग स्लाइस में काट कर लूँगी। आपको जो भी साइज चाहिए। और इसी तरह इसमें मैंने गर्म पानी ले लिया है, इसमें मैं सोक करके रख दूँगी। ये भी 5 मिनट रख दूँगी मैं। ये देखिए मैंने पानी में सोक करके रख दिया है। बाकी जो वेजिटेबल सोक करके रख दिया था वो हम धो लेते। सबसे पहले मैं सेलरी ले लेती हूँ, तो इसे हम अच्छे से धो लेंगे। अभी ये जो भिंडी लिया था ओकड़ा, वो भी ले लेते हैं। ये भी हम धो लेते हैं। गरम पानी में ही धो रही हूँ। टैप में देखिए कैसे धुआं निकल रहा है। धो लिया है। अभी इसे हम इसी तरह रख देंगे स्ट्रेन करने के लिए। जितना एक्सेस वाटर है वो निकल जाए थोड़ा बहुत। उसका बाद हम ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10-15 मिनट ऐसे रहते थे। तब तक दूसरा वेजिटेबल्स काट कर लेते। अभी हम कैबेज काट कर लेते हैं। गरम पानी ले लिया है, अभी इसमें सब कैबेज हम डाल देते हैं। ये भी 5 मिनट के लिए रख देते हैं। अभी मैं काट करूँगी कॉलीफ्लावर। नॉट ओनली नाउ, आप कभी भी कॉलीफ्लावर अगर मार्केट से लेके आओगे इसी तरह काट करके, आपको जो भी साइज़ चाहिए लूकवार्म वाटर में सोक करके, फिर उसका बाद अच्छा से धो के ड्राई किचन पेपर टॉवेल या तो किचन टॉवेल से आप ड्राई करके डीप फ्रिज में रख दीजिए। डीप फ्रिज में रखने से क्या होता है, हार्ड रहेगा, लेकिन आप फ्रीजर से निकाल के थोड़ा टाइम रूम टेम्परेचर में रखोगे तो कॉलीफ्लावर थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, जल्दी कुक होता है। अगर आप गोभी का पकौड़ा या तो मंचूरियन बना रहे हो तो इजी हो जाता है कुक करने से, क्योंकि हम कभी हमेशा क्या करते हैं कॉलीफ्लावर थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं। 3-4 मिनट हम बॉईल कर लेते हैं, तो आपको बॉईल करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा अगर आप फ्रीजर में रख दोगे स्टोर करके। इसी तरह बाकी कॉलीफ्लावर भी मैं कट कर लेती हूँ। ये देखिए हॉट वाटर मैंने ले लिया है बोल में, और इसमें कॉलीफ्लावर रख देते हैं। ये भी 5 मिनट हम रख देंगे सोक करके। इसलिए मैंने बोला था लॉन्ग प्रोसेस है, लेकिन आपका टाइम सेविंग हो जाएगा और ज़्यादा दिन तक फ्रीजर में स्टोर रहेगा। वेजिटेबल्स टेंशन फ्री रहेंगे, आपको बाहर जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जितना फैमिली मेम्बर है अभी घर पे फ्री है, सबको आप बोलिए थोड़ा हेल्प करने के लिए, जल्दी हो जाएगा। सब लोग मिलके काम करेंगे ना तो जल्दी हो जाता है। ये देखिए, और एक एक वेजिटेबल्स आप इसी तरह 5 मिनट रखेंगे, दूसरा वेजिटेबल्स कट करेंगे, फिर तीसरा कट करेंगे तो जल्दी हो जाता है। अभी ये भी रख देते हैं, अभी दूसरा वेजिटेबल कट कर लेते हैं। दिस इज द लास्ट वन। दोनों साइड से करेला पहले हमें कट करना है, बीच में से कट करना है। इसका जो सीड्स होता है ना, कुछ सीड्स ड्राई होता है, कुछ सीड्स राइप होता है, पका हुआ रहता है, तो मैं फेंक देती हूँ। जो सीड्स अच्छा रहता है, बेबी सीड्स होता है, वो मैं रख देती हूँ। खाते वक्त है ना अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए एक करेला का सीड्स पक गया है, राइप हो गया है, इसे भी हमें फेंकना था तो मैंने फेंक दिया है। 6 करेला लिया था, 6 पीसेस ऑफ बिटर गोट्स, तो उसमें से देखिए 2 करेला का सीड्स अच्छा है, बेबी सीड्स है, इसे मैंने रख दिया है। अभी ये अपसाइड डाउन करके सोक करना है हमें। अभी एक क्लीन किचन टॉवेल ले लीजिए। मैं आज किचन पेपर टॉवेल यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं बहुत कम यूज़ कर रही हूँ, अभी मार्केट में मिल नहीं रहा है इसलिए। अभी ये जो सेलरी मैंने लिया है इसे अच्छा से ड्राई करना है, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए तो ख़राब हो जाएगा। रखना तो है हमें डीप फ्रिज में, फिर भी पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। देखिए इसी तरह हमें ड्राई करना है एक एक करके। इसी तरह कुछ जिप लॉक्स ले लीजिए और भर के रख दीजिए।
जिप लॉक में रखने से क्या होता है, अगर आप कंटेनर में भर के भी रख सकते हैं, लेकिन जिप लॉक में भर के रखने से स्पेस कम लेते हैं, इसलिए इसे आप प्रेस करके इसका एयर निकाल लीजिए, हवा निकाल दीजिए। उसके बाद जिप कर दीजिए। ये देखिए, ये हो गया ना, एक वेजिटेबल हो गया। अभी दूसरा भी हम रख देते हैं। भिंडी भी मैंने ले लिया है, ये देखिए भिंडी भी रख दिया है। थोड़ा यार निकाल के इसी तरह प्रेस करके इनको यार निकाल के हमें फिर से जिप करना है। भिंडी भी हो गया है। अभी एक साइड में ये जो टेरी है ग्रीन मैंगो, से धो लूँगी। और एक साइड में कॉलीफ्लावर अच्छे से धो देते हैं। ये जो ग्रीन पपाया है 5 मिनट हो गया है। सबसे पहले हम इसका स्किन रिमूव करेंगे, उसके बाद हम अच्छे से धोएंगे। स्किन रिमूव कर लेते हैं। पानी में सोक करने की वजह से देखिए इसका स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाता है, इजीली रिमूव होता है। देखिए इसी तरह बाकी पपाया का भी स्किन रिमूव कर लेती हूँ। पपाया मैंने धो लिया है, इसी तरह रख दिया है थोड़ा टाइम के लिए। तब तक दूसरा जो वेजिटेबल्स धो के रखा है वो हम वाइप करके जिप लॉक में भर के रखते हैं। पपीता मैंने धो लिया है, ऐसे एक एक करके वाइप कर लेते हैं। सेम प्रोसेस में करेला भी धो के मैंने स्ट्रेनर में रख दिया है। मैं काट करके दिखाती हूँ आपको। आपको जो भी साइज़ चाहिए, स्मॉल या मीडियम डाइस या लॉन्ग साइज में आप कट कर सकते हो। कुछ मैंने लॉन्ग स्लाइस में कट कर लिया है, जो अलग जिप लॉक में भर के रखते हैं। ये भी अलग जिप लॉक में भर के रख देते हैं। ग्रीन मैंगो भी हम वाइप कर लेंगे। अच्छा से ड्राई करना है हमें। इसे भी रख देते हैं। हो गया मैंगो। इसी तरह कॉलीफ्लावर भी मैंने ड्राई कर लिया है। अगर आप स्ट्रेनर में रखेंगे धोने का बाद थोड़ा टाइम, बहुत पानी बहुत सारा निकल जाता है, ऑलमोस्ट ड्राई हो जाता है। और एक जिप लॉक में भर के रख दूँगी कॉलीफ्लावर भी हो गया है। अभी दूसरा वेजिटेबल्स हम कट करेंगे। करेला मैंने ड्राई कर लिया, वाइप कर लिया है। और ये जो आज करेला है ना, इसका मुझे फाइनली चॉप करना है, क्योंकि मैं फ्राई करूँगी। जो हम लोग बंगाली में करेला भाजा और उच्छे भाजा बोलते हैं। इसे फाइनली चॉप करना है। और आप वेजिटेबल चॉपर भी यूज कर सकते हो। करेला एक एक पीस करके, 1-2 पीस या 3 पीस भी आप इसमें डाल सकते हो। और जैसे आपको चॉप चाहिए, फाइनली चॉप चाहिए क्या, इसी तरह मैं वेजिटेबल चॉपर ही अभी यूज़ करूँगी। इसी तरह मैं कट करूँगी, वेजिटेबल चॉपर में चॉप करूँगी फ्राई करने के लिए। सेम साइज़ में चाहिए मुझे। देखिए करेला भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है पूरी चॉपर में। अभी हम इसे भी जिप लॉक में भर देते हैं। ये देखिए करेला भी मैंने भर दिया है। अभी हमारे वेजिटेबल्स में कैबेज बाकी है। कैबेज आप छुरी से भी काट सकते हो, ग्रेटर यूज़ कर सकते हो। कैबेज श्रेड करने के लिए मेरा फूड प्रोसेसर में यूज़ करूँगी। अभी मैं फूड प्रोसेसर में श्रेड कर लूँगी। इसी तरह बाकी कैबेज भी मैं श्रेड कर लेती हूँ। देखिए अच्छा से श्रेड हो गया। अभी मैं इसे जिप लॉक में भर के रख देती हूँ।
कैबेज भी हो गया हमारा। जितना वेजिटेबल्स लिया था सब अच्छा से धो के ड्राई करके हमने कट कर लिया और जिप लॉक में भर लिया। ये देखिए जितना वेजिटेबल्स लिया सब रेडी हो गया है। देखिए ये है भिंडी, ओकरा, सिलरी, ग्रीन पपैया, ये लॉन्ग स्लाइस में, ये कुछ डाइस है, ग्रीन मैंगो, कैबेज, करेला एंड 2 पैकेट कॉलीफ्लावर। इसी तरह सेम प्रोसेस में जैसा मैंने किया है आज, सेम प्रोसेस में आप फ्रीजर में स्टोर कर सकते हो। एटलीस्ट फ्यू वीक्स का लिए टेंशन फ्री रहेंगे, बाहर निकलने का ज़रूरत नहीं। जो भी वेजिटेबल्स आपका घर पे है फ्रीजर में अगर स्टोर कर सकते हो तो करके रख दीजिए। बाकी वेजिटेबल्स जब ख़त्म हो जाएगा तभी कोई बात नहीं, हमारा सबका किचन में दाल, राइस, तेल, मसाला तो रहता ही, आलू प्याज भी रहता है, उसी से हम काम चला लेंगे, है ना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस लॉन्ग वीडियो। टेक केयर, सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय।